बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं आप लोग के साथ चिकन मसाला की बहुत इजी रेसिपी शेयर करूंगी। आपके घर में अचानक से मेहमान आ जाएं, आप इस रेसिपी को झटपट बना सकते हैं। खाने में बहुत मज़े का बनता है और बनाने में बहुत ही आसान है। तो चलिए रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने 3/4 कप ऑयल लिया है और इसमें मैंने 3 स्लाइस की हुई प्याज शामिल किए हैं। प्याज मेरे पास 3 अदद थी जिनको मैंने स्लाइसिस में कट कर लिया था। आप इसको मीडियम फ्लेम पर प्याज को हल्का सा मैंने बस सॉफ्ट किया है, प्याज को ब्राउन नहीं किया। इसके बाद यहाँ पर मैंने 3 अदद टमाटर शामिल किए हैं, 2 से 3 अदद हरी मिर्चें शामिल की हैं और अदरक शामिल किया है और 6 से 7 लहसुन की कलियाँ शामिल की हैं। ये तमाम चीज़ें डालकर मीडियम फ्लेम पर 3 से 4 मिनट के लिए हमने इसको कुक करना है, ताकि टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं और लहसुन अदरक का गार्लिक का जो फ्लेवर है वो ऑयल में भी अच्छी तरीके से रिलीज़ हो जाए। बस देखिए यहाँ पर 3 से 4 मिनट गुजर चुके हैं, तमाम चीज़ें सॉफ्ट भी हो चुकी हैं और कुक भी हो चुकी हैं। तो बस मैं इनको एक प्लेट में निकाल लूँगी और जब मैं इनको प्लेट में निकाल लूँगी मैं इनको ठंडा करूँगी। अब इस पॉइंट पर मैं इसको ठंडा करूँगी और थोड़ा सा मिक्सी में पानी डालकर इसको ग्राइंड कर लूँगी। और दूसरी तरफ यहाँ पर मेरे पास 1.5 kg चिकन था, तो मैंने इसी कढ़ाई में इसको डाल लिया है। साथ में गरम मसाला डाला है, साबुत गरम मसाला, साबुत ज़ीरा 1 टेबलस्पून, दोनों चीज़ें 1 टेबलस्पून डाली हैं। और 3 से 4 मिनट तक चिकन को अच्छे से हमने फ्राई करना है ताकि चिकन का कलर चेंज हो जाए। अब देखिए यहाँ पर मुझे 3 से 4 मिनट हो गए हैं चिकन को फ्राई करते हुए, चिकन का कलर भी चेंज हो गया है। तो इसमें मैं कुछ स्पाइसेस शामिल करूँगी, जो घर के स्पाइसेस हैं हम उससे ये सालन बनाएंगे, फिर भी ये सालन बहुत ही मज़े का बनेगा। यहाँ मैंने नमक शामिल किया है, कुटी लाल मिर्चें शामिल की 1/2 टीस्पून, हल्दी पाउडर 1/4 टीस्पून, पिसी लाल मिर्चें 1/2 टीस्पून, धनिया पाउडर 1/2 टीस्पून, भुना कुटा ज़ीरा पाउडर 1/2 टीस्पून और गरम मसाला पाउडर 1/2 टीस्पून। ये तमाम स्पाइसेस डालकर इसको 1 मिनट तक के लिए हल्का सा मिक्स करना है, ताकि मसालों का कच्चापन ख़त्म हो जाए और ये अच्छे से मिक्स हो जाए। और इसके बाद यहाँ पर मैंने मिक्सी में जो मैंने ग्राइंड किया था प्याज और टमाटर और लहसुन अदरक का पेस्ट, वो मैंने मिक्स कर लिया था, अच्छे से पीस लिया था। इसको वो ऐड करूँगी, थोड़ा सा पानी हिला के एंड में वो भी ऐड करूँगी। पेस्ट को हमने बिल्कुल भी ज़ाया नहीं करना। ही अच्छे से इसकी ग्रेवी को वेल कंबाइंड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर चिकन को हम कवर करके रख देंगे तकरीबन 8 से 10 मिनट के लिए। यहाँ पर मैंने कोई एक्स्ट्रा पानी शामिल नहीं किया, वही पानी है जो प्याज टमाटर का होता है और चिकन का अपना होता है। 8 से 10 मिनट के बाद देखिए यहाँ पर मैंने ढक्कन हटाया है, चिकन यहाँ पर ऑलमोस्ट टेंडर हो गई है। तो देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, लेकिन अभी ऑयल सेपरेट नहीं हुआ और ग्रेवी मुझे इतनी ही चाहिए जितनी कि मुझे ज़रूरत है। ये बिल्कुल इतनी फाइनल ग्रेवी है। तो बस इसको ऑयल सेपरेट करने के लिए मैंने मज़ीद 3 से 4 मिनट तक बिल्कुल लो फ्लेम पर इसको दम दिया था। देखिए यहाँ पे ऑयल सेपरेट हो चुका है। मैं आपको इसकी ग्रेवी की फ़ाइनल लुक भी दिखाती हूँ। ये देखें इसकी ग्रेवी की फ़ाइनल लुक ये है और ऑयल भी सेपरेट हो चुका है। बहुत ही मज़े का सालन बन के तैयार होता है। हरा धनिया डालेंगे, हरी मिर्चें डालेंगे और इसको सर्व करेंगे। जाने से पहले मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।